दोस्तों आज हम खेलेंगे टाइपिंग गेम। यहाँ पर फास्ट टाइपिंग एप्लीकेशन में हम टाइपिंग गेम खेलेंगे और यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट मास्टर है एप्लीकेशन। एक अच्छा सा एप्लीकेशन है। इसमें हम एक गेम खेलेंगे जिसके ज़रिए हम टाइपिंग सीखेंगे। आज पार्ट 1 है और गाइस दिस इज़ पार्ट 1 ऑफ टाइपिंग टेस्ट मास्टर गेम। सो लोडिंग एंड ओपनिंग द ऐप। तो अब हम चेक करते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। और अब यहाँ पर ये गेम खुल के ओपन हो गया है। तो अब यहाँ पर नंबर 1 पर हम क्लिक करते हैं और अब मैं लिखेंगे क्या। अभी तो मेरे ख्याल में लेटर से शुरू करते हैं और यहाँ पर यू लिखेंगे, क्यू बी और उसके बाद यू क्यू बी क्यू जी एक्स टी आई एफ एन आई यू के जी डब्ल्यू एक्स, फिर से उसके बाद के यू आई एफ एल डब्ल्यू ए वी ई वाई टी जे के एच एच आर एच एस यू वाई जे डब्ल्यू जी एन एल एच एच पी जी डब्ल्यू एस क्यू डी पी ई जे एक्स। तो आज 15 वर्ड्स हो गए लेटर्स और हम नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।